are here in the conference, as well as the guests from other student organizations, the SFI, and all of you who are present here in this inaugural session. I want to first say how happy I am to be here because I feel that in these very, very dark times, hope is being lit, sparked by the student movement in a very big way. The student movement and all of you in ISA who are right up there fighting for democracy, fighting for students' rights, please always remember, even on the darkest days, you must remember how much hope you and your movement are giving people of this country. Main angrezi hindi dono mila kar ke bolungi isliye mat sochiyega ki jo baat angrezi mein kahi ja rahi hai wo hindi mein miss ho ja raha hai. Main dono bhashaon mein bolungi. Main ye kehna chahti thi ki mujhe behad khushi hai yahan hokar ke kyunki aap log छात्रांदोलन देश का जो छात्र आंदोलन है, आप सारे जो साथी हैं ऐसा के, वो जो अगुवाई कर रहे हैं उस आंदोलन का, आप लोगों को याद रखना होगा कि इस बहुत ही अंधेरे दौर में जो उम्मीद का की रोशनी जलाने का जो काम है वो आप लोग कर रहे हैं. और सबसे अंधेरे दौर में भी, सबसे अंधेरे दिन में भी आप याद रखिए कि पूरा देश जो है वो आपके जलाए हुए रोशनी की तरफ बिल्कुल उम्मीद की नजर से देखता है, आपसे बहुत ताकत और उम्मीद पाता है. एंड आई नो दैट द डे ऑन विच दिस इज बीइंग हेल्ड हियर टुडे इज ए सिग्निफिकेंट डे इन दिस कंट्रीज लाइफ, द लाइफ ऑफ दिस कंट्रीज डेमोक्रेसी इन मेनी वेज. इन 1992, on the 6th December 1992, the Babri Masjid was demolished in broad daylight. The whole demolition was televised and the whole country was witness to how the BJP and the Sangh Parivar, how the BJP and the Sangh Parivar violated a Supreme Court order and demolished the ancient structure, the 16th century structure of the Babri Masjid. Today, the Supreme Court has just delivered a verdict. We have to remember that this is not a verdict on the demolition. This is a verdict in the title suit matter. From the initial reports that are coming out from the courts, from the Supreme Court judgment, we can see that the Supreme Court has handed over the land to the Ram Janmabhoomi Mandir and allotted a compensatory 5 acres separate land for a masjid to the Sunni Waqf board and the Muslim side. But a closer look at the verdict suggests that the verdict has acknowledged that there is no proof that the Babri Masjid stands on a demolished temple. No proof at all. That has not been established in the court of law. It has not, and the Supreme Court has also reiterated that the demolition of the Babri Masjid was a crime. That crime awaits punishment. And so, we the people of India, you the youth of India, you have a very big role and responsibility here to make sure that this verdict is not allowed to be used by the Sangh Parivar or the BJP to spread any kind of triumphalist frenzy all over the country. This should not be touted as a triumph over the minority community in this country. In fact, it must be a time to remind ourselves that justice is still waiting to be done, that that crime which the Supreme Court's verdict today has also acknowledged as a crime is still awaiting justice and awaiting punishment. Until that is done, this chapter, justice cannot be said to have been done in this chapter. Since the Supreme Court acknowledges that was a crime, when are the criminals going to be punished is a question we have to ask.
And the fact that the criminals are in power today in the country should not change that a bit, because justice should not see who is in power and who is not. Justice must be done and seen to be done. आज सुप्रीम कोर्ट ने बाबरी मस्जिद राम जन्मभूमि मामले का जो मालिकाना हक का केस था उसमें अभी अभी वर्डिक्ट दिया है. आपका सम्मेलन बहुत ही एक खास दिन को हो रहा है और इस सम्मेलन के मंच से बहुत जरूरी बातें कहने का मौका आपको मिलने वाला है, इस देश को सुनाने का कि युवा पीढ़ी इसको किस तरह से देखती है. 6 दिसंबर 1992 में बाबरी मस्जिद ढहाई गई. पूरे दिन दहाड़े भाजपा संघ परिवार के नेताओं ने उस मस्जिद को ढहाया. आज का जो जजमेंट है वो मस्जिद ढहाने के मामले में जजमेंट नहीं है, ये याद रखना होगा. सुप्रीम कोर्ट ने आज मालिकाना हक सेटल करते हुए ये माना कि हां, बाबरी मस्जिद किसी मंदिर को तोड़ करके बना है, ये सुप्रीम कोर्ट में स्थापित नहीं हुआ. लेकिन बावजूद इसके जो भी टाइटल सूट का मामला था वो एक तरीके से सुप्रीम कोर्ट ने ये फैसला दे दिया कि मंदिर की जो जमीन है वो उन्होंने मंदिर को दिया है और मस्जिद अलग से बनने के लिए 5 एकड़ जमीन कॉम्पेंसेशन के रूप में अलग से उन्होंने अयोध्या में दिया है. फैसला जो भी हो लेकिन ये बात सुप्रीम कोर्ट ने माना है कि बाबरी मस्जिद, इसी वर्डिक्ट में सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा है कि बाबरी मस्जिद का ढाया जाना जुर्म था. सुप्रीम कोर्ट के फैसले का उल्लंघन करते हुए, उसकी धज्जियां उड़ाते हुए जो वो ढाई गई वो जुर्म था. और अगर वो जुर्म था तो उस जुर्म को करने वालों की सजा कब होगी, ये पूछने का काम हमारा है, आपका है, इस पूरे देश के नागरिकों का है. और ये हम जरूर पूछेंगे क्योंकि उस जुर्म में न्याय होना बाकी है और जब तक उस जुर्म में न्याय नहीं होता है तब तक इस किताब को हम बंद नहीं मान सकते हैं और इस मामले में न्याय हुआ ये कतई नहीं कह सकते हैं. और हमको आपको एक और बात बिल्कुल सुनिश्चित करना होगा, इस देश के आम नागरिकों को, इस देश की युवा पीढ़ी को सुनिश्चित करना होगा कि देश की जनता वो 92 और 90 के दशक का जो खून खराबा था, मंदिर मस्जिद के नाम पर खून खराबा, उसमें लौटना नहीं चाहती है और बिल्कुल ये ना लौट पाए. और भाजपा या संघ परिवार के लोग कतई ये जो फैसला आया है सुप्रीम कोर्ट में उसके आधार पर हमारे देश के अल्पसंख्यक समुदाय के ऊपर अपनी तानाशाही बताने का कोई मौका वो न खोज पाए, न तलाश पाए, वो ये न कह पाए कि ये फैसला जो है वो हमारे देश के अल्पसंख्यक समुदाय पर कोई जीत है. ये हार जीत का मामला, ये उनकी हार है और उनके ऊपर जीत है. हमारे देश के अल्पसंख्यक समुदाय के ऊपर ये कतई कोई ना कह पाए, इस चीज को सुनिश्चित करना हमारा आपका काम है. क्योंकि लोकतंत्र में अगर किसी अल्पसंख्यक समुदाय के ऊपर बहुसंख्यक जो है वो कोई जीत घोषित कर दे तब फिर वो देश लोकतंत्र के रूप में नहीं बचेगा. इफ द मेजोरिटी डिक्लेयर्स ए विक्ट्री ओवर द माइनॉरिटी इन एनी कंट्री, दैट कंट्री विल नॉट रिमेन अ डेमोक्रेसी. डेमोक्रेसी कैन नेवर बी द विक्ट्री ऑफ द मेजोरिटी ओवर अ माइनॉरिटी. द डेमोक्रेसी कैन नेवर बी मेजोरिटेरियनिज्म. और इसीलिए लोकतंत्र का ये जो सही मायना है, सही मतलब है, लोकतंत्र के सही मायने क्या है, लोकतंत्र के सही मायने ये हैं कि जो कमजोर हैं, जो आज हमारे समाज में कमजोर हैं, उत्पीड़ित हैं, दबे हैं, दलित हैं, अल्पसंख्यक हैं, उन सब के जो बराबरी की लड़ाई है उसमें लोकतंत्र बसता है, उसमें लोकतंत्र की जान बसती है. डेमोक्रेसी, द सोल ऑफ डेमोक्रेसी, द बीटिंग हार्ट ऑफ डेमोक्रेसी, वॉट इज इट? It lies in the struggles of the oppressed, the struggles of the minorities for equality, the struggles of women for equality. That's where the soul of democracy rests, and we are the guardians of that beating heart of democracy. This government that we have today wants to snuff out that beating heart. It wants to kill that democracy and bury that democracy. We will not allow that to happen. We will fight and we will take
की लड़ाई, जिस लोकतंत्र को पूरी तरह से खत्म करना चाहती है, देश के जो तानाशाह बैठे हैं सरकार में, वो आरएसएस के लोग, वो बीजेपी के लोग, वो चाहते हैं कि ये लोकतंत्र न बचे, वो चाहते हैं कि इसकी इसकी जान को ही खत्म कर दें, इस लोकतंत्र के बचाव की जो लड़ाई है, लेकिन ये कोई बचावात्मक लड़ाई नहीं है, इसको हम लड़ रहे हैं तो ये जीतने के लिए लड़ रहे हैं, और ये हमारे देश की जनता, हमारे देश की युवा पीढ़ी जरूर जीतेगी, इस बात को ध्यान में रख करके लड़ रहे हैं कि ये जीतना न सिर्फ हमारी इच्छा है बल्कि ये देश की जरूरत है और इसे हम जीत के रहेंगे। आज जो द मूवमेंट्स दैट आर गोइंग ऑन इन द कंट्री टुडे, ऑल अराउंड द कंट्री, वी सी टू थिंग्स इन दिस कंट्री टुडे, वी सी टू प्रोसेसेस इन दिस कंट्री टुडे। ऑन द वन हैंड वी सी दिस गवर्नमेंट दैट इज सिटिंग इन दिल्ली एंड द बीजेपी गवर्नमेंट्स इन सो मेनी अदर पार्ट्स ऑफ द कंट्री, व्हाट डू वी सी देम डूइंग? We see them attacking the basic rights of the people of this country in an unprecedented way. Previous governments have not protected people's rights particularly well, yes. But the extent to which the BJP government fears and wants to kill the democratic rights of our people, that is unprecedented. Take all the examples around you. The biggest example just now, just yesterday, was the anniversary of the infamous demonetization measure, about which that government lied. And they said, oh, it will finish off black money. It is to create a cashless economy. It is because there are so many counterfeit, you know, fake notes and so on. But the exact opposite has happened. 3 years later today, we find that there is more counterfeit money moving around, more fake 2,000 rupee and 500 rupee notes in the market than they were before 2016 on this day. There is far more cash circulating in the market, so there is no question of a cashless economy, nothing of the kind. Black money was completely untouched because all the demonetized notes, almost 100% of them, came right back to the RBI, which means that there was no percentage of it that was found to be actually black money. So what did demonetization achieve then? What was achieved? What was achieved is that this Modi made disaster happened. This economic crisis, this economic recession, this massive job losses that we are witnessing today, that is not a disaster that was made outside in some other country. It was made in India. Modi says, make in India. This disaster is made in India and it is a Modi-made disaster, which is snatching away jobs of people in all places. We are finding job losses and retrenchment happening not only among automobile workers or garment workers. It is also happening higher up the ladder, even with information technology workers, even with the IT sector workers. There is no part of the economy and of the working people that is not touched by this disaster. And this terrible disaster, does this government, does this Prime Minister take a whit of responsibility for it? Not at all. Abhi hum jante hain ki 3 saal pehle, kal hi ke din 3 saal pehle, Narendra Modi sarkar ne notbandi ki. Aur wo notbandi unhone kiya kala dhan khatam karne ke naam par kiya. Unhone kiya ये कह करके कि इकोनॉमी को, अर्थतंत्र को कैशलेस बनाना है. उन्होंने कहा कि बहुत सारे फर्जी नोट घूम रहे हैं, इसकी वजह से करना जरूरी है. 3 साल बाद हिसाब मांगिए और हिसाब ले करके देखिए क्या पाते हैं हम लोग. हम पाते हैं कि खुद आरबीआई मान रही है कि जितने फर्जी 500 रुपए या 2000 रुपए के नोट अभी घूम रहे हैं मार्केट में, बाजार में, वो 3 साल पहले के से पहले से कहीं ज्यादा घूम रहे हैं. अभी कहीं ज्यादा फर्जी नोट है. काला धन का क्या हुआ भाई? काला धन जो है वो एक पाई भी नोटबंदी की वजह से नहीं खत्म हुआ, बल्कि सारे नोटबंदी वाले जो नोट थे वे लौट आए आरबीआई के पास. इसलिए इसका मतलब काला धन कतई नहीं पकड़ा गया. और कैशलेस इकोनॉमी की क्या बात करें, अभी अभी आरबीआई की रिपोर्ट आई है कि
कि कहीं ज्यादा कैश अभी सर्कुलेट कर रहा है बाजार में, इसलिए कैशलेस वैशलेस तो हुआ नहीं। तो हुआ क्या नोटबंदी के चलते? नोटबंदी के चलते ये जो अर्थतंत्र के पेट पर लाहत मारा गया, मोदी जी कहते हैं मेक इन इंडिया, तो उन्होंने ये जो आर्थिक मंदी है वो उन्होंने भारत में बना दिया, मेक इन इंडिया कर दिया। और ये मेड इन इंडिया जो मंदी है, जो नोटबंदी की सीधी देन है, उसके बारे में क्या सरकार कहीं से जिम्मेदारी ले रहे हैं? प्रधानमंत्री कहीं से जिम्मा ले रहे हैं? बिल्कुल नहीं, उसका ठीक उल्टा कर रहे हैं। वो कोशिश कर रहे हैं कहने की कि मंदी कहां है, मंदी लोग तो टीवी देख रहे हैं, लोग तो फिल्में देख रहे हैं, तो इसलिए मंदी नहीं है भाई, मंदी नहीं है साहब, कुछ नहीं मंदी है। और फिर मंदी ठीक करने के नाम पर, जब वो मानते भी हैं कि मंदी है, तो मंदी ठीक करने के नाम पर वो क्या कर रहे हैं? मंदी ठीक करने के नाम पर वो आरबीआई को लूट रहे हैं। आरबीआई का जो रिजर्व है वो कोई सरकार का अपना पैसा थोड़ी है, वो आपका हमारा धन है, इस देश की जनता का धन है। उस जनधन को लूट करके वो किसे दे रहे हैं? वो कह रहे हैं कि इससे हम मंदी ठीक करेंगे। किस चीज में इस्तेमाल होगा वो धन? जितने बड़े बड़े कॉरपोरेट खिलाड़ी हैं, जो नरेंद्र मोदी के निजी मित्र हैं, जो मोदी को और भाजपा को पैसा देते हैं, जिसके पैसे पर बीजेपी चलती है और जिसके पैसे पर नरेंद्र मोदी चुनाव लड़ते हैं, तमाम खर्चे करते हैं, उन कॉरपोरेटों को वो कह रहे हैं कि आप लोग जितना लूटना है लूटते रहिए, बैंकों को लूट लीजिए, बैंकों में दोबारा पैसा डालने का काम जो है वो हम आरबीआई को लूट करके बैंकों को फिर भर देंगे, और बैंक खाली हो जाए तो बैंक को भरने का काम हम आरबीआई के पैसे से कर देंगे, और आप लोग आकर के बैंकों को लूटने का काम जारी रखिए। बैंकों में जो आम लोगों का पैसा है, जो सेविंग्स है, जिसको उन्होंने बड़ी मुश्किल से बचा के रखा है वहां पर, उसको वो खोल दे रहे हैं, और बैंक्स जो है संकट में आकर के अभी गिरने के कगार पर है। बैंक्स को कहना पड़ रहा है कि पैसा आपको मिलेगा नहीं, अगर बैंक गिर जाएगा तो अपना पैसा मांगने मत आना, ये कहना पड़ रहा है। क्यों भला? क्योंकि ये जो कॉर्पोरेट्स हैं उनसे कहा जा रहा है कि आप लोन ले लीजिए बैंक से और लौटाना मत, भाग जाना, जो करना करना, आपको हम कोई तकलीफ देंगे नहीं। ये है मंदी से निपटने का तरीका मोदी सरकार का। हाउ इज द मोदी गवर्नमेंट क्लेमिंग टू डील विद दिस इकोनॉमिक क्राइसिस? They are doing it by looting the banks, by allowing the big corporations to loot the banks and take out the money that belongs to you and me. They are doing it by then saying that we will loot the RBI, which is again a public reserve, in order to again furnish the banks with more money for the big corporations to loot and take away. This is further loot happening in the name of correcting the disaster, and this is yet another disaster in the making. जिन मुद्दों पर देश की राजनीति को चलना चाहिए, देश के युवाओं को जिन चीजों के बारे में सोचना चाहिए, वो चीजें देश का जो युवा आंदोलन है, छात्र आंदोलन है, वो जिंदा रखे हुआ है। वो कह रहा है कि भाई रोजगार का सवाल है, रोजगार के सवाल से इधर उधर नजर घुमाने हम देंगे नहीं। सरकार हमारी नजर को अगर घुमाने की कोशिश करेगी ये सरकार, अगर ये सरकार कहेगी कि कश्मीरियों को हमने जेल में डाल दिया, इसके लिए ताली बजाओ, वहां देखो कश्मीर जल रहा है उसके लिए ताली बजाओ, तो हम कहेंगे नहीं, हम पीछे देख रहे हैं। जब आप हमारी नजर कश्मीर के जलने की तरफ, आप चाहते हैं हम जश्न मनाएं कश्मीर के जलने पर, हम देख पा रहे हैं कि आप हमारा घर जला रहे हो, आप हमारे रोजगार को जला रहे हो, आप हमारे किसानों को जला डाल रहे हो, आप हमारे जन अधिकारों को, लोकतांत्रिक अधिकारों को, हमारे संविधान को जला डाल रहे हो, ये हमें दिख रहा है। और इसीलिए कश्मीरियों के साथ हमारी साझेदारी है, कश्मीरियों को हम जेल में बंद देखना नहीं चाहते हैं, कश्मीरियों के साथ हम साझेदार हैं, और हम कतई उनकी तकलीफ पर जश्न मनाने के काम में हम भाजपा संघ परिवार के साथ में नहीं होंगे। आप अकेले हैं साहब उस मामले में, देश की जनता आपके साथ नहीं है। What does the BJP government want us to do? They want us to look at Kashmir burning. And they want us to say that, oh, very good, Kashmir is burning. Very well done to the BJP government. But what is the truth? We will not allow them to do that. We will say, we know what you're doing.
You are burning our house, you are burning our employment, you are burning our farmers' rights, you are burning our fields, you are burning our banks, you are burning our constitution. And that is why we stand in solidarity with the Kashmiris. We do not want to see Kashmir caged, and we will not join you, BJP and Sangh Parivar, RSS, in celebrating the caging of the Kashmiris. You are alone there. You do that alone. We are not with you there. The country is not with you there. The country's youth are not with you there. दूसरी क्या ये सरकार कर रही है? ये जितनी चीजों पर ये सरकार पूरी तरह से फेल हुई है, जिस तरह से ये सरकार बड़े कॉरपोरेट लुटेरों का साथ दे रही है, लेकिन इस सरकार को किससे खतरा है? किन चीजों से खतरा है? जरा बताइए, जान लीजिए साथियों, सबसे ज्यादा वो आपसे डरते हैं, वो देश में एकता से डरते हैं, देश में भाईचारे बहनापे से डरते हैं, और देश की युवा पीढ़ी की जो आदत है ना कि वो कह देती है कि अरे राजा तो कपड़े पहने हुआ नहीं है, नंगा है, सवाल पूछ डालते हैं ऐसे जो पूरी तरह से राजा को नंगा कर देते हैं, उससे मोदी राजा बड़े भयभीत रहते हैं कि पता नहीं कहां से सवाल पूछ डालें और उसके बाद में हम तो सबके सामने सब खुल जाता है भाई, सारे सच्चाई सारे पोल खुल गए, और इसकी वजह से वो आपके कॉलेज आपके स्कूल आपके यूनिवर्सिटी पर हमला करना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि झूठ का बाजार खूब गर्म रहे, झूठ का बाजार गर्म रहने के लिए यूनिवर्सिटी में जो सच की तलाश होती है, सच की तलाश में जो युवा पीढ़ी निकलती है कॉलेज यूनिवर्सिटी में सवाल बेबाक पूछने के लिए, उन यूनिवर्सिटी कॉलेजों को बंद कर देना है, वहां पर भय का माहौल लाना है, वहां पे सीआरपीएफ को घुसाना है, वहां को छावनी बना देना है कॉलेज यूनिवर्सिटी को, ताकि वहां सवाल कोई ना पूछे, सरकार पर उंगली कोई ना उठाए। लेकिन ये जो ये लोग सोच रहे हैं ना कि ऐसा कर लेंगे, वो इस देश की युवा पीढ़ी को, इस देश के छात्र आंदोलन को जानते नहीं है। देश का जो छात्र आंदोलन है आपका ऐसा है, लेकिन ये सिर्फ ऐसा की बात नहीं, ये किसी एक संगठन की बात नहीं है, ये पूरे देश में जो छात्र है वो हमेशा लोकतंत्र की जब लड़ाई रही है तो 92 में भी याद करिए कि बाबरी मस्जिद विध्वंस होने के बाद में उस समय भी घोषणा किया था बीजेपी ने, हम लोग उस समय छात्र थे, तभी बीए में पढ़ते थे, बॉम्बे में पढ़ रहे थे, देश में सब जगह कहा गया, सारे अखबारों ने सारे मैगजीन्स में आता था कि भाई छात्र आंदोलन तो अभी तो लिबरलाइजेशन हो गया है, अभी छात्र जो है सिर्फ अपने करियर के बारे में सोचेंगे और मंडल के मामले में वो सारे मंडल विरोधी हो जाएंगे, वो सारे जो है बट जाएंगे इस तरह से, और सारे जो है मस्जिद ढहाने का स्वागत करेंगे, और संघ परिवार बीजेपी के एबीवीपी को ही पूरे उत्तर भारत के कैंपसों में जिताएंगे। लेकिन उस समय क्या हुआ, ताज्जुब हुआ सारे लोगों को, सारे अखबार जितने पंडित थे जो लिख रहे थे कि यही होने वाला है, उनको बुरी तरह से। शॉक लगा, उन्होंने देखा कि इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में वहां पर जब अशोक सिंगल को पधारना था, वहां पर वीएचपी के नेता, बाबरी विध्वंस हो चुका था, वहां पर आयशा के नेतृत्व में पूरा छात्र समुदाय वो सड़कों पर आ गया और कह दिया कि नहीं, फाशीवादियों को हम यूनिवर्सिटी में इस तरह से घुसने नहीं देंगे, हमारा विरोध है ये हम दिखाएंगे। और उसके बाद में इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में जब छात्र संघ चुनाव हुआ तो वहां पर आयशा ने झंडा गाड़ा और अध्यक्ष पद का चुनाव जो है वो आयशा ने जीता। उतना ही नहीं, वहां पर गाड़ी जो है वो सिर्फ इलाहाबाद पर नहीं रुकी, संघियों ने कहा भाई बीएचयू तो है ना अभी हमारे पास, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय है भाई, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय में तो कम से कम विद्यार्थी परिषद ही जीतेगी। लेकिन वहां पर भी पूरा राजनीतिक बहस चला, वहां पर जो पर्चा निकाला गया जिसको मुझे अभी भी याद है कि विनोद मिश्र ने अपने कलम से लिखा था, जिसको आयशा के नाम से वहां जारी हुआ था, जब एबीवीपी वालों ने लगाया था इतिहास को लेकर के बहस करने चले, तो हम लोगों ने कहा कि भाई इतिहास
के मामले में बहस तुमसे ना होगा, जीत हमारी होगी उसमें। और पूरा इतिहास का कच्चा चिट्ठा ला करके उसको बांटा गया छात्रों में, और बीएचयू में भी आयशा अध्यक्ष पद के चुनाव को जीत कर रहे, कुमाऊं यूनिवर्सिटी में आयशा जीती, और उसके बाद में जाकर के जेएनयू में जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में आयशा भी पूरा पैनल जीत करके आई। ताज्जुब हुआ सब लोगों को कि अरे वामपंथ का तो हमने ऑबिचुरी लिख दिया था, हमने तो कह दिया था कि भाई वामपंथ का जो मृत्यु हो चुकी है, सोवियत यूनियन चला गया, और एबीवीपी का ये दौर है, तो इसमें ये वामपंथी ऐसा कहां से आ गया जो चुनाव जीत रही है और एबीवीपी के तथा कथित गढ़ों में जीत रही है, किस तरह से जीत रही। ये याद करके मुझे लगता है कि आयशा का जो जन्म है और आयशा का जन्म जिस तरह से जिस दौर में हुआ है, जिस तरह से आग से गुजर करके आयशा अपनी ताकत को बनाई है, वो आज के दौर में लड़ने के लिए सबसे सूटेड है भाई। और इसीलिए आज के दौर में भी अगर ये समझते हैं कि भाई कोर्ट का ये वर्डिक्ट आ गया, कश्मीर में ये हो गया, एनआरसी हम लागू करने जा रहे हैं, हमारा सब जो है हम चलाएंगे, संघ परिवार की जीत है बाकी सबकी हार है, तो जरा संभल के चलिए, कल को आप फिसल जाइएगा, क्योंकि छात्र छात्र जो है, छात्र आंदोलन आपको अभी भी सबक सिखा सकती है और सिखा देगी। इन द 1990s इट वॉज सेड, यू नो, when आई वॉज अ स्टूडेंट, एट दैट टाइम देयर वर ओबिचुरीज बीइंग लेफ्ट रिटन फॉर द लेफ्ट स्टूडेंट मूवमेंट एंड फॉर द स्टूडेंट मूवमेंट इन जनरल। People were saying, oh, Soviet Union has collapsed. And now, you know, students, you know, it's a time of liberalization. Students are not interested in anything except their career. Oh, student movement, and certainly the left student movement is all dead. And ABVP is there. Students are all against the Mandal Commission recommendations, and they are all supporting the Babri Masjid demolition. And there's no chance for the left. But too much to everyone's shock, the left and ISA won elections in Allahabad University after having kept out the VHP leader Ashok Singhal from trying to come on 26 January and hoist the national flag on the campus. Students, all the students of Allahabad University united with ISA to tell the Ashok Singhal that no, we don't want fascists touching the country's flag and hoisting the country's flag and representing our democracy on our campus. Nothing doing, go away. They faced RAF, they faced police repression to do that, and then they won the university elections. After that, they went on to win the university elections in the Banaras Hindu University, in Kumaon University, and then in Jawaharlal Nehru University as well. And they put paid to all those great pundits who were trying to claim that the student union, the student movement is dead. They said, sorry, that was a little too early to write the obituary of the left or of the student movement. Here we are alive and kicking, fighting privatization, fighting for democracy, fighting for communalism, fighting communalism, and fighting to defend social justice. In fact, I want to also share another thing with you. ISA's founding conference, today you are having your conference on the day that this verdict in the Ram Janmabhoomi Babri Masjid case has come out. ISA's founding conference was also held on a very historic day. On that day, the Mandal Commission recommendations were announced. And the founding conference was happening on Allahabad University campus. And a lot of the anti-Mandal organizations, they came to gherao the site on which ISA was holding the conference. And they demanded that if you want to continue to hold your conference peacefully, then you must declare your opposition to the Mandal Commission recommendations. ISA stood courageously and very firmly and calmly there. And ISA declared that no, we stand in unquestioning support of the Mandal Commission recommendations and of all social justice, all attempts to correct the terrible social hierarchies in our country and social discrimination in our country. And at the same time, we say that what is this policies of liberalization that are being brought in, that are trying to destroy jobs in our country? If no jobs are left, then even the share of the jobs, the reserved share of the jobs, are going to shrink. And so it is not enough to defend the reservation policies alone. Along with defending reservations, we all
रहा है जिस दिन सुप्रीम कोर्ट का ये फैसला आया है, जटिल फैसला है, जटिल समय है। लेकिन आयसा का मैं आपको यह भी बताना चाहती हूं कि जो फाउंडिंग सम्मेलन था, पहला सम्मेलन, वो अलाहाबाद यूनिवर्सिटी में उस दिन हुआ जिस दिन मंडल कमीशन के जो आयोग के जो फैसले थे उनको लागू किया गया। और उस दिन अलाहाबाद यूनिवर्सिटी के कैंपस में जो इस तरह की ताकतें थी, जो मंडल विरोधी ताकतें थी, उन्होंने आयसा के सम्मेलन स्थल को घेर लिया और कहा कि आपको अगर सम्मेलन करना है यहां पर तो आपको मंडल कमीशन रिकमेंडेशन का विरोध करना होगा, भाई करिए वरना यहां से फुटिए। लेकिन आयसा के जो साथी थे वो बिल्कुल इधर से उधर टस से मस नहीं हुए, उन्होंने बिल्कुल साधारण बड़े बोल्ड तरीके से कहा कि मंडल आयोग के जो फैसले हैं वो जो रिकमेंडेशन हैं वो सही हैं, सामाजिक न्याय के हर पहल का हम स्वागत करेंगे, हमारा समाज बुरी तरह से बटा हुआ है ऊंच नीच में, उसको ठीक करने की जो कोशिशें हैं सबके साथ हम खड़े हैं, लेकिन ये भी हम कहेंगे कि सिर्फ आरक्षण से काम नहीं बनेगा, आप ऐसे आर्थिक नीतियां ला रहे हैं साहब जो देश में सारे रोजगार को समाप्त कर रहे हैं, और रोजगार समाप्त हो जाएंगे, कम हो जाएंगे, तो उसमें जो आरक्षित रोजगार है वो भी तो कम हो जाएंगे, और इसीलिए आरक्षण को बचाने के साथ साथ, आरक्षण की नीतियों का साथ देने के साथ साथ हम सबके लिए रोजगार, सबके लिए शिक्षा का सवाल भी उठाएंगे, उस नारे को बुलंद करेंगे, और उस नारे के साथ देश का पूरा छात्र आंदोलन एकजुट होकर के आयसा का साथ दिया। आज इस दौर में वो जो इतिहास है आपका, वो इतिहास ही मेरे पास है कि मैं आपको गिफ्ट के रूप में दूं, मैं आपको याद दिलाऊं सिर्फ कि उन चीजों को याद करिए, और ये याद रखिए कि इस जटिल दौर में भी सच के साथ खड़ा होना और पूरी आम लोगों को समझाना और उनको साथ ले जाना, ये दोनों आपस में परस्पर कोई विरोध नहीं, दोनों चीजें संभव है। सच के साथ और न्याय के साथ खड़ा होना भी उतना ही जरूरी है जितना पब्लिक को, सारे लोगों को समझा करके साथ ले जाना, और दोनों काम आप कर सकते हैं, हम कर चुके हैं और दोबारा जरूर करेंगे, जीत जरूर हमारी होगी। ये जो देश की सरकार है ये चाहती है कि वो बांट दे हम लोगों को, वो चाहते हैं कि आंदोलनकारी छात्रों को बांट दे, आंदोलनकारी युवाओं को बांट दे, मजदूरों को बांट दे, महिलाओं को बांट दे, किसानों को बांट दे, दलितों को बांट दे। वो चाहते हैं कि हम सब कहें कि भाई हम मजदूर नहीं, छात्र नहीं, युवा नहीं, महिला नहीं, उत्पीड़ित लोग नहीं हैं, बल्कि हम हिंदू हैं और हमें मुसलमान से नफरत करना है। ये जो हिंदू मुस्लिम का खेल में ये बांटने की कोशिश करते हैं इस देश को, नफरत भरे खेल में बार बार ढकेलते हैं इस देश को, इसमें देश की बर्बादी लिखी हुई है। जरा सोचिए कि वो क्या करना चाहते हैं। नोटबंदी अगर ये भयानक डिजास्टर था, ये भयानक आपदा थी, तो ये सोचिए कि ये जो ऑल इंडिया में एनआरसी लागू करना चाहते हैं वो कितनी बड़ी आपदा होगी। अभी भी असम में डिटेंशन कैंप में बिल्कुल निर्दोष लोगों को डाला जा रहा है, बिल्कुल अन्यायपूर्ण तरीके से, असंवैधानिक तरीके से वहां पर वो सड़ रहे हैं, और उसमें 27 लोगों की मौतें हुई। और जब ऐसी मौतें होती है ना तो उसमें हिंदू मुसलमान नहीं देखा जाता, उसमें हिंदू भी मरते हैं, मुसलमान भी मरते हैं, इसको याद रखिए। और पूरे देश में सचेत करने का जो काम है वो आप लोग करेंगे, ये मुझे पूरी उम्मीद है कि देश का छात्र आंदोलन करेगा, ऐसा करेगा इस काम को, लोगों को बताने का कि एनआरसी हाँ ये मुस्लिम विरोधी है, जब ये सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल के साथ में जुड़ जाता है, जो नागरिकता कानून में ये संशोधन करके हिंदू फर्स्ट वाला नागरिकता कानून लाना चाहते हैं, तो बिल्कुल ये मुस्लिम विरोधी है, लेकिन ये भारत विरोधी भी तो है, ये इंडिया विरोधी कानून है, ये इंडिया विरोधी चीज है, ये इंसानियत विरोधी चीज है। और ये क्यों है? क्योंकि ये सरकार क्या कह रही है, वो कह रही है कि सबको साबित करना होगा, 1951 से पहले के डॉक्यूमेंट कहीं से तलाश के ले आइए कि आपके जो लोग थे, आपके जो परदादा दादा थे, वो यहां पे भारत के नागरिक थे 1951 से पहले। देश के गरीब जनता कैसे करेगी इस काम को, आप जरा सोच के देखिए। छात्रों में भी
गरीबों के घर से आए हुए ढेर सारे बच्चे आज भी पढ़ पाते हैं, आज भी छात्र पढ़ पाते हैं। आप जरा सोचिए कि ये काम ये कैसे करेंगे ये परिवार। जिस समय लैंड रिफॉर्म तक नहीं हुआ था, भूमि सुधार नहीं हुए थे, कहां से तलाश करके लाएंगे डॉक्यूमेंट्स और कैसे साबित करेंगे इस चीज को। जो गरीब गरीबों की सूची। रह जाते हैं आधार की सूची से, रह जाते हैं वोटर लिस्ट से, रह जाते हैं, अभी उनकी नागरिकता छीनने के कगार पे है। और मोदी सरकार उसमें क्या कह रही है? कह रही है कि चिंता मत करो, अगर आप हिंदू हो तो चिंता मत करना, अगर मुसलमान हो तो हां आपके लिए हम डिटेंशन कैंप बना रहे हैं, अगर आप हिंदू हैं ना तो आपको हम रेफ्यूजी स्टेटस दे देंगे, शरणार्थी स्टेटस दे देंगे, चिंता मत करिए, बांग्लादेश से आए हुए शरणार्थी बता देंगे आपको। भाई अभी तो हम नागरिक हैं देश के, और आप कह रहे हैं कि अगर हम मुसलमान हैं तो हम लोग किसी देश के नागरिक नहीं बचेंगे, हम डिटेंशन कैंप में सड़ेंगे मरेंगे, और अगर हम मुसलमान नहीं हैं तो हम लोग नागरिक नहीं शरणार्थी बन जाएंगे। ये कौन सा न्याय है? इसमें कोई हिंदू मुस्लिम का खेल नहीं चलेगा। देश के तमाम नागरिकों पर इस तरह की सजा भुगतने के लिए ये जो मोदी सरकार है इसे हम नहीं अलाउ करेंगे। हम कहेंगे कि नोटबंदी जो आपदा थी, इसके बाद ये एनआरसी वाली आपदा, सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल वाली आपदा थोपने हम नहीं देंगे आपको। वी मस्ट टेल द मोदी गवर्नमेंट, वी विल नॉट अलाउ यू टू इम्पोज द डिजास्टर ऑफ सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल एंड ऑल इंडिया एनआरसी ऑन द होल कंट्री। द डिमोनिटाइजेशन वॉज अ बैड इनफ डिजास्टर एंड दिस फ्रेश डिजास्टर अटेम्प्टिंग टू डिवाइड पीपल ऑन द बेसिस ऑफ हिंदू एंड मुस्लिम, वी विल नॉट अलाउ यू। Modi government is saying that under NRC and Citizenship Amendment Bill, if you are a Muslim, you will rot inside the detention camps. But if you are a Hindu, don't worry, we will declare that you are a refugee from Bangladesh. By right now, we are all citizens of this country. You are going to turn the Muslims into stateless persons, and you are going to turn the Hindus into refugees. We are not going to allow you to divide us on this. We are going to be united in saying that no, we will say no to this disaster of NRC and All India NRC and Citizenship Amendment Bill. We will not allow you to turn this country into a country of detention camps. We will not allow concentration camps to come up on the soil of our country. We will fight till all the detention camps are closed in this country. On your campuses, the battle is being waged, a very, very important battle. This battle for education, this battle for questions, this battle for research, this battle so that the ordinary student from a very poor background, from some village in a remote part of our country, can actually come and study in the best universities of the country. The battle to ensure, to fight so that there are enough universities so that a student who wants to be an engineer or who wants to be a doctor, who wants to be a researcher, they should not be deprived of their dream because they are too few seats and because they got 1% less than 90% or something like that. There should be enough educational institutions, higher education institutions in the country that every student should be able to fulfill their dream. You are fighting for this dream. That makes you the most patriotic persons in the place, the most patriotic persons, the most humanity-loving persons in the country. It is this government that hates India. It is this government that wants to say that no, education will become a commodity. And if you want to study, you will get to study in Geo University. You pay lakhs and lakhs of rupees and you can get a bad education over there. And all the places where there is a good education available at an affordable price, we will close those down rather than opening up new ones. That is the Modi government strategy, and you are fighting that strategy. That makes you the best patriots, the ones who really, really love the country. Desh prem ka matlab hai wahi jo aap log kar rahe hain. Shiksha ke adhikar ke liye ladna, uska matlab kya hai? Ki agar kisi chhatra ke man mein sapna ho, ki main padh karke engineer banna chahti hoon, doctor banna chahti hoon, researcher banna chahti hoon, to unko seat kam hai, iski wajah se wo sapna chakna chur ho jaye, ye hum katai nahi hone denge. Hum ladenge कि सीटों की कमी नाम की चीज खत्म हो जाए, ताकि किसी को 90% से 1% कहीं कम मिल गया तो एडमिशन नहीं हो पाया, ये हालात ना हो, बल्कि जो पढ़ना चाहे
वो अच्छी पढ़ाई बढ़िया से बढ़िया पढ़ाई मुफ्त में पढ़ पाए, इस देश की युवा पीढ़ी, इस देश की कल, इस देश का जो कल है, इसके लिए लड़ाई आप लड़ रहे हैं और इसका मतलब देश से सबसे ज्यादा प्रेम आप करते हैं। ये जो सरकार है ये क्या करना चाहती है? ये सरकार सावरकर की मूर्ति लगाने में लगी हुई है। आप लोग यहां पर भगत सिंह से प्रेरणा ले रहे हैं, आप लोग यहां चंद्रशेखर रोहित वेमुला से प्रेरणा ले रहे हैं और भगत सिंह जैसे स्वतंत्रता सेनानियों से प्रेरणा ले रहे हैं। और ये लोग किसको जो है वो महान बता रहे हैं? वो बता रहे हैं महान उस सावरकर को जिसने अंग्रेजों से माफी मांगी और जिसने देश को बांटने के अलावा वो देश को बांट बांट करके वो अंग्रेजों का काम जीवन भर करते रहे। और गांधी की हत्या में भी उनका हाथ है, ये कपूर कमीशन का फाइंडिंग था, याद करिए इस बात को। इसको वो आज कर रहे हैं और ये कोई आश्चर्य नहीं है क्योंकि गोडसे भक्त जो है वो भाजपा से एमपी का पद जीत करके जा रहे हैं, भोपाल से पार्लियामेंट में संसद में बैठते हैं, तो ये तो होना ही था। लेकिन एक और बात मैं आपको जरा सा बचाना चाहती हूँ, इतिहास का छोटा सा टुकड़ा है वो भी जान लीजिए आप लोग, क्योंकि ये हथियार है हमारे हाथ में लड़ने के लिए। न्याय जो है, ज्ञान जो है वो बहुत बड़ा हथियार है, इतिहास बहुत बड़ा हथियार है, जान लीजिए न्याय की लड़ाई में ये क्या हथियार है। ये लोग कहते हैं ना कि कश्मीर जो है, कश्मीर के सवाल पर वो बार बार कहते हैं कि धारा 370 कितना गलत था और कश्मीरी कितने खराब। मैं आपको एक छोटा सा इतिहास का टुकड़ा दे देती हूं। ये जान लीजिए कि ट्रावनकोर नाम की जो जगह थी आज केरला में है, ट्रावनकोर का जो राजा था हिंदू राजा था और उसने घोषणा किया कि मैं अलग हो गया, मैं ना भारत में हूं ना पाकिस्तान में हूं, मैं हिंदू राष्ट्र हूं और हिंदुओं का मैं राजा हूं। उसको दो लोगों ने कंग्रेचुलेशन के टेलीग्राम भेजे। कौन थे भाई? एक तो मोहम्मद अली जिन्ना थे मुस्लिम लीग के और दूसरे यही सावरकर भाई साहब थे। टुकड़े टुकड़े गैंग कौन है भाई, बताइए कौन है टुकड़े टुकड़े गैंग? ये सावरकर थे या भगत सिंह थे? ये सावरकर ये देश के टुकड़े करने के लिए बिल्कुल राजी थे, बशर्ते कि वो हिंदू टुकड़े रहे, हिंदू राष्ट्र हो जाए, लेकिन टुकड़े टुकड़े में हो तो कोई बात नहीं। तो असली टुकड़े टुकड़े वाले ये है। और जब वो आज भगत सिंह के कदमों में चलने वालों को टुकड़े टुकड़े वाले कहते हैं तो उनको जवाब दे करके ये इतिहास का छोटा सा टुकड़ा जरूर दिखा दीजिएगा और कहिए कि लाइए सावरकर के आईने में खुद को पहचान लीजिए कि आप कौन है। दे ट्राई टू एलिवेट सावरकर, दीज पीपल हु वर्शिप गॉड से, गांधी किलर गॉड से, नो वंडर दे ट्राई टू मेक अ हीरो आउट ऑफ सावरकर हु बेग्ड पार्डन फ्रॉम द ब्रिटिश। आई जस्ट शेयर्ड अ स्मॉल पीस ऑफ हिस्ट्री हियर व्हिच शोड दैट द ट्रावनकोर दीवान एट 1947 ही डिक्लेयर्ड दैट आई एम इंडिपेंडेंट ऑफ इंडिया एंड पाकिस्तान, आई हैव बिकम अ हिंदू नेशन, I have declared myself a Hindu nation. And two people sent him congratulatory telegrams. One was Muhammad Ali Jinnah of the Muslim League and the other was this great Savarkar whom they claim is a big hero. Savarkar was perfectly happy to break the country into pieces as long as the pieces were all Hindu nations. This is the Savarkar. Show the mirror of Savarkar to the BJP and the RSS and tell them, recognize yourself here. You are the real anti-India people. You are the real so-called tukde tukde gang which wants to break up the country into pieces. Having said this, I don't want to take much more of your time. I just want to express here, I think on the behalf of the women's movement, the workers' movement, the Kisan movement, the left movement of this country, how important it is the struggles that all of you are waging. The struggle that is going on in JNU now to save JNU, in which it's so wonderful to see all the students out there struggling, whereby it is not just some handful of leaders who are struggling, it is the entire student community and teachers who are fighting to save the university campus. We have seen that kind of struggle in the Hyderabad Central University. We have seen that kind of struggle in the Manu. We have seen that kind of struggle in Banaras Hindu University when the women students of PHU, they fought such a courageous, brave battle against sexual harassment and for students' rights, and they keep fighting that battle. Right there in the so-called fortress of the ABBP, they fight that battle and they are determined to win that battle. We see that battle being fought in small campuses in rural parts of the country, and I realize that this awakening where students have figured out how to struggle and they are not willing to wait, they are not willing to say
that happening, then it's a source of great joy and great confidence and great hope for the whole country. Pura desh jo hai, wo abhi jo chal rahe chhatra andolan hai, unse umeed leta hai. JNU mein abhi jo andolan chal raha hai, BHU mein mahila chhatron ka jo andolan tha, Hyderabad Central University mein jo andolan tha, IIT Madras mein jo andolan tha, FTII mein jo andolan tha, aur na jaane kitne college universities mein main dekhti hoon ki chhatra chhatraye is tarah ki ladaiyan lad rahe hain aur bilkul bina bhaybhit hue lad rahe hain. Unko darane dhamkane ke na jaane kitni koshishein ho rahi hain, lekin wo koshishein safal nahi ho rahi hain. Aur yahi se pure desh ko ummeed hai ki desh ka jo yuva peedhi hai, जरूर वो लड़ेगा, जरूर जीतेगा. और ऐसे देश की मैं अपनी बात यही कह के समाप्त करना चाहती हूं कि वो जो देश का सपना है, हम जिस चीज के लिए लड़ रहे हैं, हम एक गैर बराबरी वाले देश को, गैर बराबरी वाले समाज को बचाने की लड़ाई नहीं लड़ रहे. हम जब फाशीवादियों का मुकाबला कर रहे हैं, संविधान की रक्षा की बात कर रहे हैं, तो हम ये नहीं कह रहे हैं कि इसके पहले की जो सरकारें थी वाह वाह कितनी अच्छी थी और उसी व्यवस्था को बचाने की लड़ाई हम कर रहे हैं. बिल्कुल नहीं, हम व्यवस्था बदलने की लड़ाई कर रहे हैं. हम व्यवस्था बदलने की डींगे हाँक रहे, हम कह रहे हैं कि बिल्कुल हम जीतेंगे उस लड़ाई को, क्योंकि व्यवस्था बदलने की लड़ाई भगत सिंह लड़े, व्यवस्था बदलने की लड़ाई सावित्री बाई फुले लड़ी, व्यवस्था बदलने की लड़ाई बी आर अम्बेडकर लड़े, पेरियार लड़े, और उस लड़ाई को हम आगे चला रहे. और हम कहना चाहते हैं कि ऐसा समाज हम रचना जानते हैं और जरूर रच के रहेंगे, जहां पर जब कोई लोग आपस में प्रेम करें तो उन्हें यह ना सोचना पड़े कि अरे हमारा प्रेम जो है क्योंकि हम अलग अलग जातियों के हैं या एक ही गोत्र के हैं या एक ही लिंग के हैं, इसकी वजह से ये गलत साबित हो जाएगा और हमें अपनी जान देनी पड़ेगी इस मामले में. इस ऐसे समाज को हम बदल डालना चाहते हैं. हम चाहते हैं कि लोग बिल्कुल आजादी से. बिल्कुल अपने बिल्कुल बिल्कुल आराम से समाज में अपना सर ऊंचा करके वो जिससे भी प्यार करते हैं उससे खुलकर के प्यार कर सके. इस ऐसे समाज के लिए हम लड़ रहे हैं. हम ऐसे समाज के लिए लड़ रहे हैं जहां आप कहां पर जन्मे हैं इसके आधार पर समाज में आपको ऊंच नीच के डब्बे में आपको सजाया न जाए. ऐसे समाज के लिए हम लड़ रहे हैं, आप लड़ रहे हैं, हम लोग लड़ रहे हैं. देश में ढेर सारे अलग अलग किस्म किस्म के आंदोलन लड़ रहे हैं. उन सब आंदोलनों के साथ में आयशा हाथ मिला रही है. हमारे पर्यावरण को बचाने की लड़ाई, वो सिर्फ एक देश की लड़ाई तो हो नहीं सकती. ग्रेटा थनबर्ग लड़ रही है वहां पर, तो हमारे देश में न जाने कितनी आदिवासी लड़कियां, कितने आदिवासी ग्रेटा थनबर्ग लड़ रही हैं. हमारे उड़ीसा में, छत्तीसगढ़ में, झारखंड में आदिवासी लड़कियां उस लड़ाई को लड़ रही हैं ना, तो उनसे प्रेरणा ले रहे हैं हम लोग. ये तमाम जितनी लड़ाइयां हैं, महिलाओं की बराबरी की लड़ाइयां, समलैंगिक लोगों की बराबरी की लड़ाइयां, पर्यावरण को बचाने की लड़ाइयां, न्याय और बराबरी स्थापित करने की लड़ाइयां, ऐसे समाज, ऐसे राजतंत्र को बनाने की लड़ाई जो कि सचमुच में किसान, मजदूर और आम लोग, जहां सत्ता सिर्फ उनके पास हो और किसी के पास ना हो, गैर बराबरी को खत्म करने की जो लड़ाई है, वो जो सपना है, उस सपने को आप सोचते हो कि मार डालोगे? कितने बार सोचे हो, भगत सिंह को मारते हुए भी सोचे कि मार डालोगे, हमारे साथी चंद्रशेखर की हत्या करते हुए भी सोचे कि मार डालोगे, रोहित वेमुला की जान लेते हुए भी सोचे कि मार डालोगे, लेकिन मरते हुए नहीं मरा और नहीं मर सकता है. और उस सपने को सामने रख करके हम अपनी लड़ाई लड़ रहे हैं और ये लड़ाई हम जीत के रहेंगे. फ्रेंड्स, आई वॉन्ट टू एंड व्हाट आई एम सेइंग माय रिमार्क्स बाय सेइंग दैट वी आर नॉट फाइटिंग अ डिफेंसिव बैटल टू फाइट. व्हेन वी से वी आर फाइटिंग टू डिफेंड द कॉन्स्टिट्यूशन, वी आर नॉट सेइंग दैट वी वॉन्ट टू डिफेंड द सिस्टम दैट एग्जिस्टेड इवन बिफोर दिस मोदी गवर्नमेंट. वी नो वी कैन डिफीट दिस फैशिस्ट बिकॉज वी नो वी आर फाइटिंग फॉर समथिंग बेटर. वी आर फाइटिंग टू चेंज द सिस्टम. We are fighting to change the system that gave birth to this RSS, that gave birth to this fascist, the system of which the symptom is this Modi government. We are fighting to change that system. We are fighting so that two people who love each other will not have to think that our love must remain in hiding because we are of two different castes, we are of the same gotra, or we are of two different communities, two different
different faiths or we are of the same sex. We should not have to think of any of these things. We are fighting for a society like that. We are fighting for a society where you, where are you born, that does not put you into some kind of sick hierarchy of caste. We are fighting to annihilate caste. We are fighting to protect our environment, and that battle can never be a battle only within the country's borders. If Greta Thunberg is fighting there, here, so many Adivasi sisters of ours, Adivasi daughters of ours, they are fighting the battles in the forests of this country to protect the forests of this country, are they not? And we are taking inspiration from that. We are fighting for this battle for women's liberation, for the liberation of same-sex people and transgender people. We are fighting for the equality of everybody. We are fighting against every kind of oppression, every kind of inequality. And because we are fighting for that beautiful dream, we know that these puny people who think they can kill this dream, they are the ones who will suffer the fate that Hitler suffered. History has shown that. History will show that again. We shall fight. We shall win. And I will end with two or three slogans very dear to my heart, because my heart will always remain with Aisa somewhere or the other all my life, no matter how many gray hairs I get in the future. And so I'm going to raise that slogan in a few languages.